हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड की एक फेमस दाल जो है मैं लेके आ रही हूँ। तो उसकी रेसिपी मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ। सबसे पहले आपको उड़द दाल वॉश कर लेना है, फिर उसके बाद इस तरह से कढ़ाई में भून लेना है, फिर पीस के इसका पाउडर बना लेना है। तो फ्रेंड्स, और थोड़ा सा इसमें जो है आटा भी पड़ता है, थोड़ा सा बाइंडिंग के लिए दाल को। तो इस तरह से एक दो चम्मच आप उसमें आटा भून लीजिए, जिसमें आपने दाल भुनी थी उसी कढ़ाई में। फिर ऑयल डाल लीजिए कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई हो तो उसमें बनाइए और टेस्ट इन्हेंस होता है अच्छा सा। फिर मैंने हींग डाल दिया, हींग डालना ज़रूरी है। फिर मसाले जो भी आपको पसंद है वो डाल लीजिए। वैसे इसमें सिंपल मसाले डाले तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मैंने पीस भी लिया था लहसुन अदरक हरी मिर्च ये। उसके बाद इस तरह से भून लेना है आपको। भूनने के बाद 2-3 मिनट भून लीजिए इस तरह से, फिर पानी डाल के खूब देर पकाइए और इन्जॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं इन्जॉय करती हूँ आज का टेस्टी टेस्टी लंच, और आप भी बनाइए, खाइए चौसा भात। थैंक यू फॉर वॉचिंग।